नमस्कार और आज हम खड़े हैं इंडियन एसयूवी के सामने जिसका नाम है महिंद्रा XUV 3XO। 2019 में लॉन्च हुई थी और ये 2024 का फर्स्ट जनरेशन फेसलिफ्ट वेरिएंट आप देख रहे हैं। पेट्रोल और डीजल में आती है। रेंज शुरू होती है एक्स शोरूम 7,49,000 रुपीज से और टॉप मॉडल की कीमत है 15,49,000 रुपीज। और ये टॉप मॉडल AX7L आप देख रहे हैं। इसके इलेक्ट्रिक वर्जन का नाम XUV 400 है जिसकी कीमत शुरू होती है 15,49,000 रुपीज से। इसमें लेवल 2 ADAS सिस्टम है। 3 साल अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी महिंद्रा देती है 3XO पे, 3 साल के रोड साइड असिस्टेंस के साथ। नासिक में इसकी असेंबली होती है। हार्डकोर डिज़ाइन फिलॉसफी है। इसे प्रताप बोस ने डिज़ाइन किया है। केजी मोबिलिटी की टिवोली प्लेटफॉर्म बनी है 3XO। इसका पुराना नाम था XUV 300। महिंद्रा इंडिया डिज़ाइन स्टूडियो मुंबई और महिंद्रा रिसर्च वैली चेन्नई ने मिलकर इसे बनाया है। आगे एंटी रोल बार के साथ मैकफर्सन स्ट्रट सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे कॉइल स्प्रिंग के साथ ट्विस्ट बीम सस्पेंशन मिलेंगे। फ्रंट सेंसर्स हैं। आगे सिल्वर फिनिश है स्किड प्लेट। फ्रंट कैमरा, पियानो ब्लैक फिनिश में ग्रिल, क्रोम हाइलाइट्स, महिंद्रा का ट्विन पीक्स लोगो और ये LED फॉग लैंप। ऑटोमेटिक बाई बीम LED प्रोजेक्टर हेडलैम्प है। LED DRL, हाई बीम असिस्ट और फॉलो मी होम फंक्शन के साथ। बोनेट पे डिजाइन, रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं। ADAS कैमरा, सनरूफ है, रूफ रेल्स हैं और ये एंटेना, इस पे भी डिजाइन दिया गया है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल आउटसाइड मिरर्स हैं, टर्न इंडिकेटर और कैमरा के साथ। 4 मीटर लेंथ है, 1.8 मीटर वेट है, 1.6 मीटर हाइट है, 5.3 मीटर टर्निंग रेडियस है, 201 mm ग्राउंड क्लियरेंस है, 23.4 डिग्री अप्रोच एंगल है और 350 mm तक पानी में जा सकती है XUV 3XO। और ये है 17 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील, 16 इंच के अलॉयज और स्टील व्हील्स का भी ऑप्शन है। आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। आगे पीछे 215, 55, R17, 94V गुडियर एश्योरेंस ट्रिपल मैक्स 2 रेडियल ट्यूबलेस टायर्स मिलेंगे। ये सिट्रीन येलो कलर आप देख रहे हैं। ग्रीन, बीज, व्हाइट, ग्रे, ब्लू, ब्लैक और रेड कलर का भी ऑप्शन है। डुअल टोन में ब्लैक और ग्रे रूफ कलर के ऑप्शंस मिलेंगे। कार के टोटल वेट में 45% हाई स्ट्रेंथ स्टील का यूज हुआ है। 5328 स्पॉट वेल्ड्स हैं। पीछे रिफ्लेक्टर, रियर सेंसर्स, स्किड प्लेट, रियर कैमरा, एग्जॉस्ट टेल पाइप, XUV 3XO की बैजिंग, महिंद्रा का लोगो, इन्फिनिटी LED टेल लैंप है। टॉप मॉडल AX7L की बैजिंग, डिफॉगर है, रियर वाइपर है वॉशर के साथ, स्पॉइलर, हाई माउंट स्टॉप लैंप, कस्टमर केयर नंबर। डैम्पर्स में MTVCL मल्टी ट्यून्ड वॉल कंसेंट्रिक लैंड टेक्नोलॉजी है, बेहतर राइड और हैंडलिंग परफॉर्मेंस के लिए। 3 ड्राइव मोड्स मिलेंगे, जिप, जैप और जूम। स्मार्ट स्टीयरिंग मोड्स मिलेंगे, कंफर्ट, नॉर्मल और स्पोर्ट। लेवल 2 ADAS के अंदर आपको 10 फीचर्स मिलेंगे जैसे ऑटो इमरजेंसी ब्रेकिंग, ट्रैफिक साइन रिकॉग्निशन, फॉरवर्ड कोलिजन वार्निंग, अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, स्मार्ट पायलट असिस्ट, लेन डिपार्चर वार्निंग, लेन कीप असिस्ट और बहुत कुछ। इसे जल्दी ग्लोबल मार्केट्स में भी लॉन्च किया जाएगा। सेफ्टी के अंदर 6 एयरबैग्स, 360 डिग्री कैमरा, ब्लाइंड व्यू मॉनिटर, पैसिव कीलेस एंट्री, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम 9.3, ISO फिक्स चाइल्ड सीट माउंटिंग, सीट बेल्ट रिमाइंडर, हिल होल्ड कंट्रोल, हिल डिसेंट कंट्रोल, व्हीकल डायनामिक्स कंट्रोल, ट्रैक्शन कंट्रोल, रोल ओवर मिटिगेशन, ब्रेक डिस्क वाइपिंग, इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक प्रीफिल और 3 पॉइंट सीट बेल्ट्स मिलेंगे। यहाँ पे टर्बो GDI ऑटोमेटिक की बैजिंग। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। तो यहां आपको मिलेगी 364 लीटर की बूट स्पेस। और ये सब वूफर, लाइट है, 5 kg कैपेसिटी के हुक्स हैं, इधर भी हुक्स और ये 16 इंच का स्पेस सेवर स्पेयर व्हील और टूल किट। 380 वॉट का हार्मन कार्डन प्रीमियम ऑडियो सिस्टम मिलेगा XUV में, एम्पलीफायर और सबवूफर के साथ। पावर विंडो का बटन, थोड़ी स्पेस, लेदर ईट फिनिश है, बॉटल होल्डर, काफी स्पेस और ये है लेदर ईट अपॉल्स्ट्री, फैब्रिक अपॉल्स्ट्री का भी ऑप्शन है। तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट, सीट के पीछे पॉकेट्स मिलेंगी,
सनरूफ है, यहाँ 2 AC वेंट, नीचे थोड़ी स्पेस, USB पोर्ट, 12 वोल्ट का पोर्ट, आर्मरेस्ट पे 2 ग्लास होल्डर, हैंडल बार, हुक, रीडिंग लाइट और ऐसे दिखता है डैशबोर्ड। डैशबोर्ड में सॉफ्ट टच लेदरीड फिनिश है। 60-40 स्प्लिट फोल्डिंग रियर सीट्स है। पावर विंडो का बटन, स्कफ प्लेट, ऐसे दिखती आगे की सीट्स, पैसेंजर एयरबैग ऑन ऑफ बटन, ड्राइवर साइड 1 टच अप डाउन पावर विंडो मिलेगी, थोड़ी स्पेस, डोर लॉक अनलॉक करने का बटन, पावर विंडो की कंट्रोल्स, ओआरएम के कंट्रोल, बॉटल होल्डर, काफी स्पेस, स्कफ प्लेट और ये टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन। हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट है, आगे हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स मिलेंगे। और यहां से भरेंगे पेट्रोल। स्पोर्टी पैडल्स, बोनेट खोलने का लीवर, फ्यूज बॉक्स, हिल डिसेंट कंट्रोल, ऑटो स्टार्ट स्टॉप ऑफ, पार्क असिस्ट और लाइट की कंट्रोल, AC वेंट, 4 स्पोक स्टीयरिंग, इलेक्ट्रॉनिक ट्रम्पेट हॉर्न है, यहाँ 2 ग्लास होल्डर, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक, ऑटो होल्ड का बटन, आर्मरेस्ट के अंदर थोड़ी स्पेस और ये है आइशन का 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन है, डीजल में भी 6 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के ऑप्शंस आएंगे। लेदर रैप गियर नॉब है और ये है डीजल का 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। वायरलेस चार्जर है महिंद्रा लोगो के साथ, 65 वॉट का USB पोर्ट, एक और USB पोर्ट, डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल AC है, डिजिटल डिस्प्ले है, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करने का बटन, ड्राइव मोड के बटन, 2 AC वेंट, इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, वो इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स, कैमरा, वॉल्यूम के कंट्रोल और ये है 10.24 इंच का HD इंफोटेनमेंट, सपोर्ट करेगा ऑनलाइन नेविगेशन, वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, एड्रेनॉक्स कनेक्ट, बिल्ट इन एलेक्सा, USB, टिकट टेप, जस्ट डायल, इंडिया टुडे, वेदर अपडेट, ट्रैवल एक्सप्लोरर, हॉरोस्कोप, वैले मोड, वॉइस असिस्टेंट, पर्सनलाइज्ड ग्रीटिंग्स, ड्राइव वीडियो रिकॉर्डिंग, FM और रेडियो, ये ड्राइव मोड्स, जिप, सैप, जूम, गैलरी, इंडिया टुडे, न्यूज़, ओनर मैनुअल, सॉफ्टवेयर अपडेट, ये वेदर अपडेट, एक्यू वेदर अपडेट है, और ये थ्रिलोफीलिया, ट्रैवल एक्सप्लोरर, ये टिकट टेप, और ये 360 डिग्री कैमरा, रियर कैमरा डिस्प्ले, साइड कैमरा डिस्प्लेज, ये 3D व्यू, ड्राइव मैनेजर, जस्ट डायल, ये हॉरोस्कोप, इक्वलाइजर, क्लैरिफाई टेक्नोलॉजी, फोन सेटिंग्स, व्हीकल सेटिंग्स, ये माई SUV इंफॉर्मेशन,
वही शानदार डैशबोर्ड के फिनिश, पिलर्स पे स्पीकर हैं, डैशबोर्ड फिनिश, कूल्ड ग्लो बॉक्स है लाइट के साथ, पैसेंजर साइड वैनिटी मिरर लाइट के साथ, ऑटो डिमिंग रियर व्यू मिरर, रीडिंग लाइट्स, और ये है सनरूफ जिसको महिंद्रा कहती है स्काई रूफ। और ये ड्राइवर साइड सनवाइजर, और ये है लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील। ये फोन वॉल्यूम इंफोटेनमेंट और वॉइस कंट्रोल, ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, लाइट के कंट्रोल, वाइपर के कंट्रोल, स्टीयरिंग एडजस्टमेंट, और ये है 10.24 इंच का HD डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा नेविगेशन, फ्यूल लेवल, RPM, स्पीड, रेंज, ड्राइव मोड्स, कूलेंट टेम्परेचर, आउटसाइड टेम्परेचर, टाइम, एवरेज स्पीड और कई इन्फॉर्मेशन। ये फ्यूल इन्फॉर्मेशन, एवरेज, रेंज, ये व्हीकल इन्फॉर्मेशन, टायर प्रेशर, ये नेविगेशन, ये ड्राइवर असिस्टेंस, डिस्प्ले लेआउट चेंज कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन मोड, सेटिंग्स, ड्राइवर असिस्टेंस, ब्लाइंड व्यू मॉनिटरिंग, टायर फिल असिस्ट, अलर्ट हिस्ट्री, डिस्टेंस, टाइम, एवरेज स्पीड, और ये ब्लाइंड व्यू मॉनिटर, साइड कैमरा डिस्प्लेज, ये ड्राइव मोड, जिप, जैप, जूम, adaptive cruise control, ये नॉर्मल लेआउट, ड्राइव मोड से भी डिस्प्लेस चेंज होंगे। Get ready to embark on a drive on the lakh. The all-new Mahindra XUV 3XO. आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पेट्रोल इंजन। तो ये है 1200 सीसी इनलाइन 4 सिलेंडर एम स्टैलियन टर्बोचार्ज इंटरकूल्ड गैसोलीन डायरेक्ट इंजेक्शन TGDI पेट्रोल इंजन। 128 हॉर्स पावर है, 230 Nm टॉर्क है, 20 का एवरेज मिलेगा मैनुअल ट्रांसमिशन में, 18 का एवरेज मिलेगा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में, 42 लीटर के फ्यूल टैंक से। पेट्रोल में एक और इंजन का ऑप्शन है, 1200 सीसी इनलाइन 4 सिलेंडर एम स्टैलियन टर्बोचार्ज मल्टी पॉइंट फ्यूल इंजेक्शन TC MPFI इंजन, 109 हॉर्स पावर, 200 Nm टॉर्क, 18 का एवरेज मिलेगा मैनुअल ट्रांसमिशन में, 17 का एवरेज मिलेगा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। डीजल में 1500 सीसी इनलाइन 4 सिलेंडर टर्बो डीजल इंजन आएगा CRDE के साथ, उसकी होगी 115 हॉर्स पावर, 300 Nm टॉर्क, 20 का एवरेज मिलेगा मैनुअल ट्रांसमिशन में और 21 का एवरेज मिलेगा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। 250 बार हाई प्रेशर फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है, फोर्स्ड एयर इंटरकूलर सिस्टम है, इंटेलिजेंट एनर्जी मैनेजमेंट है, वेरिएबल वाल्व टाइमिंग, इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड वेरिएबल ऑयल पंप और इंटीग्रेटेड एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है। तो ये था एम स्टैलियन इंजन। और ये वाइपर ऑपरेशन, रियर वाइपर ऑपरेशन में पूरा बूट गीला हो जाता है, इसका फोर्स बहुत ज्यादा है। और ये है एड्रेनॉक्स कनेक्ट, जिसमें आप स्मार्टफोन से कार के 80+ फीचर्स एक्सेस कर सकते हैं, जैसे रिमोट कार स्टार्ट स्टॉप, रिमोट क्लाइमेट कंट्रोल, कार लोकेटर, रिमोट डोर लॉक अनलॉक, रिमोट लाइट ऑन ऑफ, रिमोट सनरूफ कंट्रोल, चेक टायर प्रेशर, SUV इंफॉर्मेशन, रेंज, ओवर स्पीड अलर्ट, हाई इंजन टेम्परेचर अलर्ट, इंश्योरेंस एक्सपायरी, जियो फेंस अलर्ट, टाइम फेंस अलर्ट,
अनऑथोराइज्ड व्हीकल एंट्री, लो बैटरी अलर्ट, लाइव ट्रैकिंग, ट्रिप हिस्ट्री, कार अलर्ट्स और बहुत कुछ। ट्रिप हिस्ट्री, नेविगेशन, रेंज, फ्यूल लॉग, कार लोकेशन, यहीं से आप हॉर्न या ब्लिंक कर सकते हैं। अलर्ट कॉन्फ़िगरेशन, टोल डायरी, महिंद्रा लेंस, कई सारे फीचर्स हैं इस ऐप में। और ये है टैंगो रेड कलर, और ये है डीप फॉरेस्ट ग्रीन कलर, और ये गैलेक्सी ग्रे कलर, और ये ड्यून बीच कलर, काफी यूनिक, और ये एवरेस्ट वाइट कलर, और ये नेब्यूला ब्लू कलर, और ये है स्टेल्थ ब्लैक कलर।